हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल टेक्नोनिक में। दोस्तों, आज मैं आपको एलईडी बैकलाइट कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करके दिखाने जा रहा हूँ। ये कीबोर्ड 1000 रुपये के अंडर में ही है। तो चलिए देखते हैं इस कीबोर्ड को। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। इस कीबोर्ड का वायर दूसरे कीबोर्ड के मुकाबले में काफ़ी बड़ा है, जिससे कि आप दूर से बैठकर भी काम कर सकते हैं। दोस्तों, इस कीबोर्ड की बहुत ही सॉफ्ट है और यहाँ पे एक ऑन ऑफ बटन दिया गया है, जिसके थ्रू आप इस एलईडी लाइट को बंद या चालू कर सकते हैं। तो चलिए इस कीबोर्ड को कंप्यूटर में कनेक्ट करके देखते हैं। दोस्तों, इस कीबोर्ड के साथ अंधेरे में काम करने में काफ़ी मज़ा आने वाला है। इसकी एक ख़ास बात यह है कि ये कीबोर्ड सिर्फ की के नीचे ही लाइट नहीं देता है, बल्कि आपके अल्फ़ाबेट कैरेक्टर्स को भी क्लियर दिखाता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एक एक कैरेक्टर बिल्कुल क्लीन नज़र आ रहा है। आप आसानी से अंधेरे में काम कर सकते हैं। आप अगर अंधेरे में इस एलईडी लाइट को बंद करना चाहते हैं तो सिंपली ऑन ऑफ बटन पर क्लिक कीजिए और ये बंद हो जाएगा। और चालू करना चाहते हैं तो दोबारा से इस पर क्लिक कीजिए और ये चालू हो जाएगा। है ना, बहुत ही आसान। और दोस्तों, इस कीबोर्ड को साफ़ करना भी बहुत आसान है, क्योंकि कोई भी डस्ट या कचरा इस की के अंदर नहीं फंसता, क्योंकि की ऊपर की तरफ दिए गए हैं, जो कि बोर्ड से काफ़ी ऊंचाई पे है। इसको सिर्फ आप ब्रश की हेल्प से ही या फिर कपड़ा लगाकर ही साफ़ कर सकते हैं। ये देखिए कीबोर्ड कितनी ऊंचाई पे दिया गया है। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स, प्लीज़ सब्सक्राइब एंड शेयर दिस वीडियो।